बस थोड़ी देर और, आज मेरी जिंदगी की नई शुरुआत है। हल्क भैया, बड़ी मुसीबत हो गई। तुम्हारी दुल्हन को एक बहुत बड़ा बंदर ले गया। आज उस बंदर को जिंदा नहीं छोड़ूंगा। तू चाहे जहां भाग जा, आज तू मुझसे बच नहीं सकता। ये मेरी शादी का बदला है। मुझे माफ कर दो, मैं फिर ऐसा कभी नहीं करूंगा। अब कोई तुम्हें मुझसे दूर नहीं ले जा सकता मेरी जान। हर मुश्किल के बाद खुशी जरूर आती है। वाह मेरे हीरो,